see the screen? Am I audible? Yes, ma'am. Okay. Am I audible? So we are going to discuss this paper, test series 2. अब इसमें बहुत ज्यादा न्यूमेरिकल नहीं है तो ब्लैकबोर्ड पे समझाने की अभी मुझे जरूरत नहीं लगती है. बहुत लोगों ने एमसीक्यूज एकदम सही सॉल्व किए हैं. अब देख के किए हैं कि बिना देखे किए हैं, यहाँ से शुरुआत है. पर जितने पेपर्स मैंने देखे, द एमसीक्यूज हैव बीन सॉल्व प्रॉपरली. मोस्टली ऑल द एमसीक्यूज आर राइट फॉर मेनी पीपल एंड मेनी ऑफ देम हैव सिंसियरली solved it without looking into the book. I appreciate that also. बहुत लोगों ने ऐसे किया है कि बिना देखे book में solve किया है. ये हमको correct करते वक्त समझ में आता है. ठीक है, तो let us discuss it first. Now the section A, select the right correct answer. Now this is of thermodynamics. The enthalpy of formation of all the elements in their standard state is zero. In their standard state, that is at standard temperature. Agar wo liquid hai to liquid, solid hai to solid. But in their standard states, the enthalpies of formation is always zero. Isiliye jab aap numerical karne ke liye lete ho aur agar hydrogen aata hai ya chlorine aata hai, to heat of formation, enthalpy of formation, for that is always taken as zero in the numerical. Or usually numerical mein tab enthalpy of formation us cheez ki di hui nahi rehti hai. Main numerical ke hisab se connect karke bata rahi hu. So don't get confused when it is not given in the numerical. When it is not given in the numerical, it means that it is in its standard state and the enthalpy of formation is zero. Clear? So everyone got this correct. The second one, the time required for 90% completion of the certain first order reaction is T. Time required for 99.9% completion will be, that also everyone got it correct, that is 3T. Sabka correct aaya hai. Theek hai? BRCl reacts with water to form HOBr plus HCl. Ye bhi sabka correct aaya hai. Then samarium is lanthanoid series element, ये भी सबका करेक्ट आया है. The sum of coordination number and oxidation number. Okay. तो M यहाँ किसी किसी ने सही लिखा है, किसी किसी ने गलत लिखा है. आंसर तो 9 है. 9 कैसे है? 9 अगर आप देखते हो तो ये ऑक्सलेट आयन है, ठीक है, और ये दो है. तो अगर आप M ड्रॉ करते हो तो M का कोऑर्डिनेशन नंबर 6 है. इफ यू लुक एट दिस एंड इफ यू ट्राई टू ड्रॉ M, द कोऑर्डिनेशन नंबर ऑफ M इज 6. उन्होंने कहा है द कोऑर्डिनेशन नंबर प्लस द ऑक्सीडेशन नंबर. कोऑर्डिनेशन नंबर तो निकल गया 6, अब निकालना है हमको ऑक्सीडेशन नंबर. तो ऑक्सीडेशन नंबर निकालने के लिए याद है रेडॉक्स रिएक्शन में हमने ऑक्सीडेशन नंबर्स निकाले थे. देखो नहीं समझ में आ रहा है तो पूछोगे. ओके, रेडॉक्स रिएक्शन में हमने ऑक्सीडेशन नंबर्स निकाले थे. तो एम हम लेंगे एक्स, ठीक है. ईएन आप क्या लोगे? ईएन आप क्या लोगे? ईएन कितना है? जीरो है कि 1 है? हेलो हेलो, क्या है इसका? ये इट इज जीरो की 1? आई डोंट नो, आई एम आस्किंग यू प्लीज. क्या है? हेलो, बताओ बेटा. Yes, zero. No one. It is zero. Very good. So En is zero. ठीक है. M is taken as x. En is taken as zero. X plus here it is 2 into 0 plus oxalate ion है. उसकी वैलेंसी -2 है. तो 1 into -2. अब ये जो Cl है, ये ionic sphere ये करता है. इसका मतलब M overall इसका charge है यहाँ पे +1.
तो हम करेंगे इज इक्वल टू प्लस वन बिकॉज क्लोरीन इज माइनस वन, सो इट इज सैटिस्फाइंग अ चार्ज ऑफ प्लस वन. ठीक है, तो हम इसीलिए उसको करेंगे इज इक्वल टू प्लस वन, एंड देन इफ यू फाइंड आउट m, इट कम्स आउट टू बी प्लस थ्री. So 6 of the coordination number plus 3 of the oxidation number will give you 9. Many of you got this correct. Here also, an alkyl halide on reaction with magnesium metal forms Grignard's reagent, which on heating with water gives butane. What is the original? Ye bhi N-butyl iodide hai. Bahut logon ne isobutyl likha hai. I don't know why it was written like that, but बहुत लोगों ने ये वाली mistake की है. ठीक है, तो यहाँ थोड़ा सा ध्यान रखोगे कि ये जो magnesium metal forms Grignard's reagent which on heating with water. ठीक है, तो MgBr will always be attached on the last carbon. Isobutyl कहाँ से लिखा है मुझे नहीं समझ में. बहुत लोगों ने ये इसमें गलती की है, बाकी ये सब करेक्ट लिखा है, पर यहाँ बहुत लोगों ने isobutyl iodide लिखा है. Now ethanol on heating with excess of concentrated H2SO4, it gives ethoxyethane. This भी सबने correct लिखा है, कुछ लोगों ने ethene लिखा है. जिन्होंने ये दो गलत किए हैं उन्होंने organic chemistry की पढ़ाई नहीं की है. फिर ये triglycerides, raffinose is an example of triglyceride, ये सही लिखा है. Pterylene is polyester fiber, ये सही लिखा है. पता नहीं कुछ लोगों ने protein fiber लिखा है, प्रोटीन फाइबर या पॉलीअमाइड फाइबर, ये कहां से लिखा ये मुझे समझ में नहीं आया है. सो टेरिलीन इज कंप्लीटली सिंथेटिक. ठीक है, देन अ सॉल्यूशन कंटेन्स 6 ग्राम्स ऑफ सब्सटेंस ए डिसॉल्वड इन 100 ग्राम्स ऑफ वाटर फ्रीजेस एट -0.93 डिग्री सेंटीग्रेड, द मोलर मास ऑफ ए इज, ये भी सबने सही लिखा है 120. बहुत लोगों का 60 कैसे आया मुझे पता नहीं. सिर्फ अब यहाँ कैलकुलेशंस तो थे नहीं, तो आपने यहाँ कैलकुलेशंस किए नहीं है. ठीक है, तो 6 × 100 पता नहीं क्या किया है, पता नहीं. यू हैव नॉट रिटन द फॉर्मूला एंड यू हैव जस्ट रिटन 60. आई डोंट नो फ्रॉम वे यू रोट 60, कहीं से भी कैलकुलेशन करके 60 नहीं आता है. 120 इज द करेक्ट आंसर. सो दीज आर वेरी इजी वंस. ये बाकी सबने करके ये दो गलती की है बहुत लोगों ने, द 6th one एंड द 7th one. और ये वाला भी 9th one टेरिलीन है, पॉलीअमाइड लिखा है बहुत लोगों ने या प्रोटीन फाइबर लिखा है बहुत लोगों ने, तो ये यहाँ गलती की है, बाकी सब आपने सही लिखा है. अब आप क्या करते हो मैं बताऊं. यहाँ पे बहुत लोगों ने जैसे जैसे दिया हुआ है क्वेश्चन वैसे वैसे आंसर लिखोगे. आंसर क्वेश्चन नंबर एंड आंसर नंबर शुड मैच. In one book or in one copy, I saw someone writing it as यहाँ पे 2.1, this is 2.2, this is 2.3. पता नहीं कैसे लिख लेते हो 2.1, 2.3. ये ऐसे है क्या, जैसे बुक में रहता है ना, बुक में देखो 2.1, 2.2, 2.3. बस न्यूमर सब आपने आंसर्स में ऐसे लिखा है. सो इट्स नॉट द करेक्ट वे ऑफ राइटिंग. यू इफ इट इज लाइक दिस क्वेश्चन 2, यू हैव टू राइट क्वेश्चन 2 एंड यू हैव टू राइट अ रोमन 1, 2, 3. जो क्वेश्चन पेपर में जिस टाइप से लिखा है उसी टाइप से लिखोगे आप, आपके इससे नहीं लिखोगे. रोमन में लिखा है तो रोमन में लिखोगे, जैसे लिखा है वैसे लिखोगे. आप अपने इससे अलग अलग नंबरिंग सिस्टम नहीं निकालोगे. अब क्वेश्चन 2 बहुत लोगों ने आंसर 174.98 लिखा है, विदाउट कैलकुलेशन लिखा है, विदाउट कैलकुलेशन लिखा है. तो जिन्होंने यहाँ विदाउट कैलकुलेशन लिखा है सिर्फ 174.98, उनको जीरो मार्क्स दिए हैं. यू हैव टू राइट अ रिलेशनशिप बिटवीन आर एंड ए फॉर पीबी विच इज FCC. ठीक है, तो यू हैव टू राइट अ रिलेशनशिप बिटवीन आर एंड ए. रिलेशनशिप लिखो, वैल्यूज पुट करो और फिर निकालो, फिर ठीक है आता है. आपने वो किया नहीं है. ठीक है, यू हैव नॉट रिटन द रिलेशनशिप बिटवीन आर एंड ए फॉर एन FCC स्ट्रक्चर. नाउ कमिंग टू द इबुलोस्कोपिक कॉन्स्टेंट. तो यहां अगर आपने सिर्फ 174 लिया है आप बोलोगे करेक्ट आंसर है, पर अगर कैलकुलेशंस नहीं किए हैं तो यहाँ एक मार्क नहीं मिलेगा. और ये सही लिखो,
जैसे जैसे क्वेश्चन पेपर में लिखे हुए हैं नंबर्स वैसे ही लिखोगे एंड इट हैज टू बी नीट. एग्जामिनर को करेक्ट करने में मजा आना चाहिए, दिल खोल के उसने मार्क्स देने चाहिए. इफ यू लुक एट द पेपर्स यू हैव रिटन इट सो हरडली, वेरी बैड. बहुत लोगों ने बहुत अच्छा लिखा है पर बहुत लोगों ने बहुत बुरा लिखा है. नाउ इब्यूलोस्कोपिक कॉन्स्टेंट जो है, वन मोलल सोल्यूशन लिखना जरूरी है. वन मोलल को और डिफाइन करके लिखोगे तो भी मार्क्स मिलेंगे, पर अगर सिर्फ ये लिखोगे बॉइलिंग पॉइंट एलिवेशन प्रोड्यूस तो मार्क्स नहीं मिलेंगे, ठीक है. या सिर्फ अगर लिखोगे के बी तो भी मार्क्स नहीं मिलेंगे, क्योंकि यू हैव टू राइट इट प्रोड्यूस्ड बाय वन मोलल. वॉट इज के बी, यू हैव टू राइट. इफ यू डू नॉट राइट इट यू डू नॉट गेट फुल मार्क्स. तो ये जो एक एक मार्क्स हैं वो आप अच्छे से स्कोर कर सकते हो. यू हैव टू बी वेरी अप्रोप्रिएट इन राइटिंग द आंसर. देन राइट द रिएक्शन इन विच H2O एक्ट्स एज अ बेस. ये आपने देखा ही नहीं कि H2O को बेस एक्ट करवाना है. बहुत लोगों ने H2O के साथ बेस को रिएक्ट किया है, H2O के साथ NH3 रिएक्ट किया है बहुत लोगों ने. H2O should be a base, so the other thing has to be an acid. आपने NH3 plus H2O बहुत लोगों ने किया, तो ये गलती मत करो, आराम से पढ़ो. Acts as a base लिखा है, H2O with a base नहीं लिखा है, ठीक है. Give one example of a primary voltaic cell. तो dry cell है, Leclanc cell अगर लिखा दे दिया है, निकैड लिख. हमने जो जो प्राइमरी वोल्टाइक सेल के जितने एग्जांपल्स हैं अगर वो सही है तो मैंने लिख दिए, मार्क्स दे दिए हैं. यहाँ सिर्फ ड्राई सेल लिखा हुआ है, पर अगर आपने प्राइमरी वोल्टाइक सेल जैसे अल्कलाइन सेल, ड्यूरा सेल, दैट इज ऑल्सो प्राइमरी वोल्टाइक सेल, ओके. इवन इफ यू हैव रिटन दैट ड्यूरा सेल हैव गिवन मार्क्स, सो आई नॉट द रिचार्जेबल वंस, ओके. Use and throw ones, जितने आप लोगों ने लिखे हैं, जितनी batteries के नाम, सबके ऊपर मैंने marks दिए हैं, because you understood what is a primary voltaic cell. पर secondary के examples अगर दिए हैं तो नहीं दिए हैं marks. फिर general electronic configuration, ये लिखते हो तो पूरे marks मिलते हैं, ठीक है, तो ही marks मिलते हैं. बहुत लोग ये नहीं लिखते, बहुत लोग ये नहीं लिखते. अगर ये पूरा का पूरा लिखा हो तो ही एक मार्क मिलेगा. यहाँ बेंजीन 1,3,5 ट्रायल, ठीक है, बहुत लोगों ने ये सही लिखा है, पर कुठल्या शाण्या मुलांनी ह्याचं स्ट्रक्चर ही काढलाय. आणि स्ट्रक्चर काढल्यावर 1,3,5 पोझिशन पे NO2 लगाय, पता नहीं क्यों, ठीक है. इफ इट इज अ ट्रायल यू हैव टू अटैच OL. But you have not attached to all alcohol. You have attached NO2. I don't know why. क्या reason है कि आपने ऐसे किया? वैसे तो आप ये सही लिखा, इसीलिए marks मिल गए हैं. I have overlooked your structure. कि structure गलत बनाया है. I have overlooked that. फिर write a reaction of conversion of benzonitrile into benzoic acid. ये सबका सही है. Okay. Then what are quaternary ammonium salts? आपको लिखना है दे आर टेट्रा अल्किल अमोनियम हैलाइड्स. ये छोड़ के आपने सब कुछ लिखा है. दे आर यूज्ड इन सर्फैक्टेंट्स, दे आर व्हाट नॉट यू हैव रिटन, बट यू हैव नॉट रिटन दैट दे आर टेट्रा अल्किल अमोनियम हैलाइड्स. ये नहीं लिखा है, ठीक है. सॉल्ट है, दे हैव टू बी टेट्रा अल्किल अमोनियम हैलाइड्स. सॉल्ट लिखना है आपको, ठीक है. R4N लिख के नहीं छोड़ना है. सॉल्ट लिखा है ना यहाँ पे, तो सॉल्ट लिखना है ना आपको, तो ठीक है. आप लोगों ने क्या लिखा है, R4N, but that is not quaternary ammonium salts. Isomorphism फिर से सबने सही लिखा है, कुछ लोगों ने सिर्फ गलत लिखा है, examples गलत लिखे हैं. तो डेफिनेशन के लिए एक मार्क, एग्जाम्पल के लिए एक मार्क. अब सेक्शन बी आता है. सेक्शन बी ऊपर से ठीक से सेक्शन बी लिखोगे. बहुत लोगों ने सेक्शन बी नहीं लिखा है, डायरेक्टली क्वेश्चन 3, क्वेश्चन 4 ऐसे शुरू किया है.
तो सेक्शन बी लिखोगे और फिर 3, 4, 5 लिखोगे, ठीक है? ओके, पीएच वाला काफी लोगों का सही है, काफी लोगों ने एंटी लॉग ही नहीं निकाला, डायरेक्टली 3.12 वैल्यू दी है, तो ये जिन्होंने किया है उनका गलत है, बाकी सब लोगों का ये वाला पीएच ऑफ 3.12 ये सही है, सबका सही है। अब डिराइव द एक्सप्रेशन ऑफ मैक्सिमम वर्क, देखो ये है 2 मार्क के लिए, और जब ये है 2 मार्क के लिए, अब ये पीएच वाला देखो जिनका गलत आया है तो उनको हाफ मार्क मिल गए हैं। अगर आपने ये स्टेप लिखी है पीएच इज इक्वल टू माइनस लॉग ऑफ एच थ्री ओ प्लस, ये अगर स्टेप लिखी है तो आपको हाफ मार्क्स मिल गए हैं, ठीक है? फिर ये अगर लिखा है तो और हाफ मार्क्स मिल जाते हैं। आंसर गलत है तो 1 ही मार्क कटता है, पर ये अगर आपने लिखा है तो आपको मार्क्स मिल गए हैं। देन डिराइव द एक्सप्रेशन ऑफ मैक्सिमम वर्क, जितने शॉर्ट में आप लिख सकते हो उतने शॉर्ट में लिखोगे, क्योंकि वो सिर्फ 2 मार्क के लिए है। आपने 2-2 पेजेस भर भर के लिखा, ठीक है, सही है, आई अंडरस्टैंड, बट इफ इट इज ओनली फॉर 2 मार्क्स यू हैव टू राइट इट अकॉर्डिंगली फॉर 2 मार्क्स ओनली। बहुत लोगों ने तो मैक्सिमम वर्क लिखा ही नहीं है, वो कॉन्स्टेंट प्रेशर वाला डेरिवेशन दिया हुआ है, और बहुत लोगों ने ये दिया हुआ है पर 2-2 पेजेस का दिया हुआ है। डोंट वेस्ट योर टाइम ऑन थिंग्स विच आर देयर जस्ट फॉर 2 मार्क्स, ठीक है? सो यू कैन फिनिश इट ऑफ इन ओनली दीज मेनी लाइन्स, बट यू हैव यूज्ड 2 पेजेस फॉर राइटिंग डाउन द मैक्सिमम वर्क विच इज ओनली फॉर 2 मार्क्स, सो यू हैव टू स्पेंड योर टाइम अकॉर्डिंगली, क्योंकि बाद में फिर करने के लिए आपके पास टाइम नहीं रहता है। तो लोगों ने बहुत यहाँ तक लिखा है, या फिर किसी लोगों ने log of P1 upon P2 to the base 10 यहाँ तक भी लिखा है, whatever way it is correct. Then what is the mass of copper metal, ये भी सही लिखा है, सब लोगों का सही आया है ये वाला, बहुत लोगों ने तो अटेम्प्ट ही नहीं किया है, पर जिन्होंने अटेम्प्ट किया है वो सही आया है। सिर्फ एक चीज का ध्यान रखना है आपको, ये जो टाइम है दैट शुड ऑलवेज कम इन टू सेकेंड्स, बहुत लोगों ने 100 मिनट्स लिया है तो वो गलत है, ठीक है? तो वो नहीं करोगे, क्लियर? एंड डिराइव अ रिलेशनशिप बिटवीन द रेट कॉन्स्टेंट एंड हाफ लाइफ ऑफ जीरो ऑर्डर रिएक्शन, ये भी बहुत लोगों ने सही किया है, आपने देख के किया है नहीं देख के किया है, आई हैव नो आइडिया एट ऑल, ठीक है? पर ये सही लिखा है। डिस्टिंग्विश बिटवीन रोम्बिक सल्फर एंड मोनोक्लिनिक सल्फर, ये भी सबका सही, सबका सेम, सॉल्युबल इन CH2 नॉट सॉल्युबल इन CH2, इसका मेल्टिंग पॉइंट ये, उसका मेल्टिंग पॉइंट ये, पेल येलो इन कलर, डार्क येलो इन कलर, सेम टू सेम सबके डिफरेंसेस है। तो कभी कभी तो मुझे लगता है कि आपने देख के लिखा है सबने कि नहीं देख के लिखा है, किसी किसी ने तो गूगल पे भी आंसर सर्च किए हैं। अब आइसोमॉर्फी था तो आइसोमॉर्फ में देयर वाज अ मैथमेटिकल एक्सप्लेनेशन फॉर आइसोमॉर्फस, आई डोंट नो हाउ, तो आइसोमॉर्फस टाइप क्या होगा, ठीक से नहीं टाइप किया होगा, दैट वाज द फर्स्ट विकिपीडिया आंसर दैट यू गॉट। बहुत लोगों ने तो इस तरह से आंसर्स लिखे हैं, तो समझ में ही आता है कि पढ़ के लिखा है कि गूगल करके लिखा है। इतनी भी आपने दिक्कत नहीं ली कि बुक खोल के देखो और फिर आंसर ढूंढो, डायरेक्टली गूगल किया है आपने। एक्सप्लेन द कैटालिटिक प्रॉपर्टीज ऑफ डी ब्लॉक एलिमेंट्स, ये थोड़ी सी गड़बड़ की है लोगों ने। ओके, तो क्या क्या लिखना जरूरी है, इट्स प्रोवाइड्स अ सरफेस एरिया, आपने ना सब एग्जांपल्स दे दिए हैं, प्लेटिनियम, देन आपने आयरन, देन पैलेडियम, एक में एग्जांपल, दूसरे पॉइंट में दूसरा एग्जांपल, तो एग्जांपल देके तो आप पॉइंट्स नहीं बढ़ा सकते हो ना, मेन तो लिखना है इट हैज, एक ही एग्जाम्पल दो ठीक है, पर आपने 2-3 पॉइंट्स में सिर्फ एग्जाम्पल्स ही दिए हैं। इट शुड एग्जिबिट, दीज एलिमेंट्स एग्जिबिट वेरिएबल ऑक्सीडेशन स्टेट, एंड ये इंपॉर्टेंट है, प्रोवाइड्स अ सरफेस एरिया फॉर द रिएक्टेंट्स टू रिएक्ट, ये इंपॉर्टेंट है, फिर द स्टेप्स इन्वॉल्व द चेंज इन द ऑक्सीडेशन स्टेट ऑफ दीज मेटल्स, तो जो इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट है वो लिखोगे, ठीक है? देन आयनाइजेशन आइसोमर, एवरी वन हैज गॉट इट करेक्ट, वेरी गुड, एवरी वन हैज गॉट इट करेक्ट,
देन कन्वर्ट टर्शियरी ब्यूटाइल ब्रोमाइड टू आइसोब्यूटाइल ब्रोमाइड, ये भी सबका करेक्ट है. व्हाट इज द एक्शन ऑफ ब्रोमीन वाटर एंड कॉन्सेंट्रेटेड HNO3 ऑन फिनॉल, ये भी सबका करेक्ट है. दैट आई एम अप्रिशिएटिंग दैट, ये सबका करेक्ट है. एक्सप्लेन द डिस्प्रोपोर्शनेशन रिएक्शन ऑफ बेंजाल्डिहाइड, तो ये तो किसी ने अटेम्प्ट ही नहीं की है, ये डिस्प्रोपोर्शनेशन रिएक्शन किसी ने भी अटेम्प्ट नहीं की है. तो फॉर एक्सप्लेनेशन 1 mark एंड फॉर द रिएक्शन 1 mark. तो ये किसी ने भी, इतने पेपर्स मैंने करेक्ट किए, मेरे पास जो पेपर्स आए थे ये किसी ने भी सही लिखी नहीं है. फिर डिफाइन ग्रीन केमिस्ट्री नैनो मटीरियल, दैट एवरी वन हैज रिटन प्रॉपर, पर बहुत लोगों ने एटलीस्ट 1 dimension शुड बी ऑन अ नैनो स्केल. तो नैनो स्केल नंबर तो मेंशन करोगे ना, 1 to 100 नैनोमीटर्स, ये मेंशन नहीं किया है आप लोगों ने, तो आपको वो मेंशन करना है. बाकी तो डेफिनेशन सही है दोनों की, ग्रीन केमिस्ट्री की भी डेफिनेशन सही लिखी है, नैनो की भी सही लिखी है. अब सेक्शन सी लिखोगे ठीक से सेक्शन सी, और जिन्होंने जिन्होंने ये वाला अटेम्प्ट किया है 15, बहुत कम लोगों ने किया है, पर जिन्होंने ये 15th अटेम्प्ट किया है उनका आंसर एग्जैक्टली करेक्ट है. -11.58 किलोजूल्स है, एग्जैक्टली सबका करेक्ट है. फिर डिफाइन द डिग्री ऑफ डिसोसिएशन, ये जो है ये भी सबने करेक्ट लिखा है, पर यहाँ देखो मार्क्स के जो डिस्ट्रीब्यूशन है, ये वाली रिएक्शन लिखोगे दिख रहा है ना, तो हाफ मार्क्स मिलेंगे. फिर लिखने के बाद 100, फिर अल्फा अल्फा 1 - अल्फा, मोल्स एट इक्विलिब्रियम लिखोगे, फिर कॉन्सेंट्रेशन एट इक्विलिब्रियम लिखोगे अल्फा बाय वी, तो हाफ मार्क्स मिलेंगे. ये स्टेप अगर नहीं है तो हाफ मार्क्स नहीं मिलेंगे. ये स्टेप बहुत लोगों के इसमें नहीं है, सिर्फ इतने पेपर्स में मुझे सिर्फ एक ही इसमें ये स्टेप दिखी. तो जिन्होंने लिखा है सबको 2.5 दिया है मैंने, पूरे 3 नहीं दिए हैं क्योंकि ये वाली स्टेप मिसिंग है. सो व्हेन यू गेट योर पेपर्स, इफ दिस स्टेप इज मिसिंग देन यू विल नॉट गेट फुल 3 marks. नहीं तो यहाँ तो पूरे 3 marks मिले. ये बहुत बढ़िया किया ये वाला, 15th वाला, 16th वाला भी सबने सही किया है. फिर कमिंग टू 17th, सी यू हैव ड्रॉन स्टैंडर्ड हाइड्रोजन इलेक्ट्रोड, पर वर्किंग उसका सेल रिप्रेजेंटेशन और उसका सेल रिएक्शन, इलेक्ट्रोड रिएक्शन, वो लिखना जरूरी है. ठीक है, डायग्राम तो सबने ड्रॉ किया, कंस्ट्रक्शन भी लिखा, वर्किंग दिखाना था, पहले तो इलेक्ट्रोड रिप्रेजेंटेशन लिखना था और फिर केमिकल रिएक्शन लिखनी थी. तो ये नहीं लिया है तो वहां पे आपको हाफ मार्क आपका वहां चला गया है. फिर व्हाट इज द ऑर्डर ऑफ द रिएक्शन, एक्सप्लेन द स्यूडो फर्स्ट ऑर्डर. तो स्यूडो फर्स्ट ऑर्डर सबने सही लिखा है, स्यूडो फर्स्ट ऑर्डर तो सबने सही लिखा है. ऑर्डर ऑफ द रिएक्शन बहुत लोगों ने अभी भी गलत लिखा है. ठीक है, ऑर्डर ऑफ द रिएक्शन अभी भी गलत लिखा है. स्यूडो फर्स्ट ऑर्डर सबने सही लिखा है, डेफिनेशन भी सही है, एग्जाम्पल भी सही है. ठीक है, सिर्फ एक ने एग्जाम्पल गलत लिखा है. Then what is the difference between double salt and a complex? ये सबने सही लिखा है, सबने examples भी सही दिए हैं. तो जिन्होंने जिन्होंने किया, यहाँ पूरे के पूरे आपको 3 marks मिल गए हैं. Then 20, ये भी सबने सही लिखा है, पर इतने इसमें ये भी बहुत बड़ा बड़ा लिखा है, कोई जरूरत नहीं है ये इतना बड़ा लिखने की. सब कुछ लिखा है पर रेट नहीं लिखा, तो रेट नहीं लिखा तो आधा मार्क नहीं मिला. अल्कलाइन हाइड्रोलिसिस ये नहीं लिखा तो आधा मार्क नहीं मिला. ठीक है, तो ये लिखते हो तो आधा मार्क मिलता है, ये लिखते हो तो आधा मार्क मिलता है, ये लिखते हो तो आधा मार्क मिलता है. तो हाफ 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 ऐसे करके आपको मार्क्स मिलते हैं. देन हाउ विल यू प्रिपेयर बेंजाल्डिहाइड फ्रॉम इटार्ड रिएक्शन. तो इटार्ड रिएक्शन सबने सही लिखा है, पर एक ही स्टेप में लिखा है. आपको इटार्ड रिएक्शन 2 steps में लिखनी थी, रिएक्शन ऑफ फॉर्मेशन ऑफ क्रोमियम कॉम्प्लेक्स एंड रिएक्शन ऑफ फॉर्मेशन ऑफ बेंजाल्डिहाइड फ्रॉम द क्रोमियम कॉम्प्लेक्स.
तो अगर आप एक ही स्टेप में लिखते हो तो एक मार्क मिलेंगे, दो स्टेप्स में अगर लिखते हो तो दो मार्क्स मिलेंगे, ठीक है। एक स्टेप मतलब एक ही लाइन में अगर सब लिखते हो तो भी दो मार्क मिलेंगे। फिर दूसरी वाली तो सबकी सही है, ऑर्गेनिक केमिस्ट्री सबने सही लिखा है। फिर डिस्टिंग्विश बिटवीन प्राइमरी सेकेंडरी एंड टर्शियरी अमाइंस यूजिंग द हिंसबर्ग रिएजेंट, ये भी सबने सही लिखा है। पर क्या नहीं लिखा है मैं बता रही हूं, सॉल्युबल इन अल्कली प्राइमरी अमाइन, नॉट सॉल्युबल इन अल्कली सेकेंडरी अमाइन, एंड डज नॉट रिएक्ट बिकॉज इट डज नॉट कंटेन एक्टिव हाइड्रोजन एटम अटैच टू द नाइट्रोजन। तो ये लिखना जरूरी है ना, डिस्टिंग्विश कहा है ना, तो डिस्टिंग्विश कैसे करोगे, आपने सिर्फ ये प्रोडक्ट बनाया है, ये प्रोडक्ट दिखाया है और यहाँ नो रिएक्शन लिखा है। टर्शरी में नो रिएक्शन आई कैन अंडरस्टैंड, पर प्राइमरी में आपने पूरी की पूरी रिएक्शन लिखी है सिर्फ, पर लिखना ये जरूरी है कि दिस फॉर्म्ड एन अल्किल बेंजीन सल्फोनिल अमाइड इज सॉल्युबल इन अल्कली, फिर ही समझ में आता है कि वो प्राइमरी अमीन है। फिर नॉट सॉल्युबल इन अल्कली एन एन डाई अल्किल बेंजीन सल्फोनिल अमाइड नॉट सॉल्युबल इन अल्कली दैट कम्स आउट टू बी सेकेंडरी अमाइन। तो जितने ऐसे डिस्टिंग्विश हैं वो सब करके रखोगे, ये तो इम्पोर्टेंट है। प्राइमरी सेकेंडरी एंड टर्शियरी अमाइंस यूजिंग हिंसबर्ग रिएजेंट, तो ये लिखना जरूरी। अगर यही नहीं लिखोगे सॉल्युबल इन अल्कली नॉट सॉल्युबल इन अल्कली तो मार्क्स नहीं मिलेंगे, सिर्फ रिएक्शन सही लिखने से नहीं होता है। ग्लाइकोसाइडिक लिंकेज किसी ने भी सही नहीं लिखा है, सबने लिखा इट इज अ लिंकेज थ्रू ऑक्सीजन, सिर्फ इतना लिखोगे तो मार्क्स थोड़ी मिलेंगे आपको। फिर इन्वर्जन ऑफ हाइड्रोलिसिस ऑफ सुक्रोज इज कॉल्ड एज इन्वर्जन, ये अब सबने फिर से सही लिखा है, पर ग्लाइकोसिडिक लिंकेज के लिए एक मार्क था वो सही नहीं लिखा है। इट इज अ टाइप ऑफ कोवैलेंट बॉन्ड, ये लिखना है, ठीक है। हेमी एसिटल हेमी कीटल को कैसे ज्वाइन करता है ये लिखना है, ये सब लिखना था, पर यहाँ पे आपको फिर एक मार्क्स नहीं मिले। ये हाइड्रोलिसिस ऑफ सुक्रोज इज कॉल्ड इन्वर्जन, इसके लिए पूरे दो मार्क्स आपको मिले हैं, सही लिखा है। तो बायोडिग्रेडेबल पॉलीमर्स सही लिखा है, प्रिपरेशन ऑफ नायलॉन 66 सही लिखा है, वो भी सबने सही नहीं लिखा है, जिन्होंने पढ़ाई की है उन्होंने लिखा है, जिन्होंने नहीं की है नहीं लिखा है। अब यहाँ पे एनोमलस बिहेवियर ऑफ फ्लोरिन, देखो एनोमलस बिहेवियर ऑफ फ्लोरिन एंड द रीजंस फॉर इट, तो Anomalous behavior of fluorine आपको लिखना है, उसके लिए एक मार्क है। और एनी फोर पॉइंट्स ऑफ डिफरेंस बिटवीन द प्रॉपर्टीज ऑफ फ्लोरिन एंड द अदर मेंबर्स ऑफ फ्लोरिन, यहाँ लिखा हुआ है ना रीजन लिखा हुआ है, तो ये रीजन के लिए आपके दो मार्क्स हैं। तो अगर आपने रीजन सही नहीं लिखा तो दो मार्क्स नहीं मिलेंगे आपको यहाँ पे, ठीक है। फिर 26 ओनली वन स्टूडेंट, जितने मैंने चेक किए हैं एक स्टूडेंट ने सिर्फ ये वाला किया है 26 वाला और सही किया है, सो आई एम वेरी हैप्पी जिसने एक ने किया है बिल्कुल सही किया है, ठीक है। तो पहले इसकी मोलालिटी निकालो एंड देन आपको ऑस्मोटिक प्रेशर फिर डेंसिटी, ऐसे कर करके मोलालिटी इट इज वेरी टीडियस। हाफ हाफ मार्क देखो कहाँ कहाँ है, यहाँ तक मोलालिटी निकालते हो तो हाफ मार्क मिलता है, फिर कॉन्सेंट्रेशन एम निकालते हो मोल्स पर डेसीमीटर क्यूब दैट इज मोलालिटी निकालते हो तो हाफ मार्क मिलता है, फिर मास ऑफ सॉल्वेंट फिर हाफ फिर हाफ फिर हाफ। एक ही बंदा है जिसने ये पूरा सही किया है, ये घर से किया है तो सही किया है, कुछ लोगों के पेपर्स बाद में आए हैं सॉल्व किए हुए, तो आई डोंट कंसिडर दोज प्रॉपरली क्योंकि वो पूरे पूरे सही हैं उस पेपर के सब आंसर्स। बी ट्रू टू योरसेल्फ, फिर डिफरेंसेस ऑफ लैंथेनाइड्स एक्टिनाइड सबके सही हैं, ये गलत है। मैग्नेटिक मोमेंट Mn2+ कहा है ना, तो Mn2+ का इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन लिखोगे, आपने 3d7 लिखा है, अनपेड इलेक्ट्रॉन 7 लिए हैं, पता नहीं किसी ने 3 भी लिए हैं 7 लिए हैं, फिर इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन लिखा है अनपेड इलेक्ट्रॉन्स 3 दिखाए हैं और 3 लेके
आपने कैलकुलेशन किया है। तो जिन्होंने सिर्फ ये फॉर्मूला लिखा है, फॉर्मूला के लिए हाफ मार्क्स, इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन सही नहीं लिखा है तो मार्क्स नहीं मिलेंगे, अनपेड इलेक्ट्रॉन सही नहीं लिखा है तो मार्क्स नहीं मिलेंगे, सिर्फ फॉर्मूला सही लिखा है इसीलिए मार्क्स मिलेंगे, ये गलत है और ये सही है तो भी मार्क्स नहीं मिलेंगे, द इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन एंड द अनपेड इलेक्ट्रॉन शुड मैच, ठीक है, ये दोनों गलत लिखते हो और यहाँ फाइव लिखते हो, कहाँ से फाइव आता है पता नहीं, तो वहां मार्क्स नहीं मिलेंगे। अब एक्सप्लेन बॉडी सेंटर्ड क्यूबिक यूनिट सेल, आपने एक्सप्लेन सही किया है पर डायग्राम नहीं ड्रॉ किया है, तो एक्सप्लेनेशन के लिए वन मार्क, अब दो मार्क के लिए है ना, तो एक्सप्लेनेशन पूरा का पूरा तो दो मार्क के लिए नहीं होगा, तो एक्सप्लेनेशन या डेफिनेशन वॉट एवर इट इज एंड डायग्राम, डायग्राम इज नेसेसरी, ठीक है, तो डायग्राम अगर ड्रॉ करते हो तो एक मार्क मिलता है। रिवर्स ऑस्मोसिस, सिर्फ रिवर्स ऑस्मोसिस लिखा है, डायग्राम नहीं लिखा है तो आपको वहां पर भी मार्क्स नहीं मिलते हैं, सिर्फ रिवर्स ऑस्मोसिस के लिए मार्क्स मिलते हैं, डायग्राम नहीं निकाला तो एक मार्क नहीं मिलते हैं। फिर से बॉन्ड एंथैल्पी सबका करेक्ट है, एडियाबैटिक प्रोसेस करेक्ट है, तो भी किसी किसी ने एडियाबैटिक में गलती की है, तो यहाँ तो सबको एक एक मार्क्स मिल गए। स्ट्रक्चर ऑफ थायोसल्फ्यूरिक एसिड एंड क्लोरिक एसिड, अब क्लोरिक एसिड है तो वहां थोड़ी सी गलती हो गई है, डायग्राम आपने ये सब सही, जिन्होंने जिन्होंने अटेम्प्ट किया है ना ये सब सही किया है अटेम्प्ट आपने, करेक्ट स्ट्रक्चर वन वन मार्क्स इज। फिर ये फिटिक्स रिएक्शन सही है, हेक्साडेंटेट लिगैंड EDTA नहीं लिखा है, बहुत लोगों ने अगर भी लिखा है सिर्फ स्ट्रक्चर ड्रॉ किया है, नाम नहीं लिखा है, नाम लिखना भी जरूरी है, नाम लिखना जरूरी है। वन एग्जाम्पल ऑफ हेक्साडेंटेट लिगैंड, बहुत लोगों ने सिर्फ स्ट्रक्चर निकाल के छोड़ दिया है, आपको नाम भी लिखना है, इथिलीन डायमीन टेट्रासिटेट आयन लिखना है। देन एक्सप्लेन द कोल्ब रिएक्शन, ये एकदम सही लिखी है लोगों ने रिएक्शन। नाउ हाउ विल यू कन्वर्ट एसिटाल्डिहाइड इनटू 1,1 डाइथॉक्सीथेन, ये किसी ने भी अटेंड नहीं किया है, जितना मैंने पेपर पढ़े हैं करेक्ट किए हैं ये क्वेश्चन किसी ने भी अटेम्प्ट नहीं किया है। Then how nanotechnology plays an important role in water purification technique, ये भी out of, I'm just giving you a ratio, 1% लोगों ने ये लिखा है पर सही लिखा है। Now you be true to me, कितने लोगों ने देख देख के लिखा है, क्योंकि इतना करेक्ट कि पूरे 3 के 3 मार्क्स देने पड़ रहे हैं, एक भी मिस्टेक नहीं है। कुछ कुछ पेपर्स तो ऐसे हैं कि पूरा का पूरा सही है, तो मुझे ये समझ में नहीं आ रहा है कि कितने लोगों ने देख के लिखा है क्या बेटा, होम सॉल्विंग के लिए था ना ये, बहुत लोगों ने नहीं भी लिया है, सो आई एम प्राउड कि जिन्होंने नहीं किया है ये। कोई क्वेश्चंस है, मार्क्स कैसे डिवाइड होते हैं ये सिर्फ देख लो, किस तरह से इतना लिखोगे तो इतने मार्क्स, इतना लिखोगे तो इतने मार्क्स, ऐसे ऐसे आपको मार्क्स मिलेंगे, तो वो उतना देख लो, डिवीजन ऑफ मार्क्स देख लो, नहीं तो आप बाहर निकलते हो और बोलते हो अरे ये तो लिखा है मैंने पर मार्क्स नहीं आए। इट वॉज एन वेरी इजी पेपर, बहुत डिफिकल्ट पेपर था ही नहीं है ये, किसी ने नहीं किया ये वाला सिर्फ एक ने किया है, किसी ने नहीं किया। तो ऐसे एक दो क्वेश्चंस हैं जो किसी ने अटेम्प्ट ही नहीं किया है, जैसे 31 एक है जो किसी ने भी अटेम्प्ट नहीं किया है, और ये वाला एक है जो किसी ने 26 1% लोगों ने भी 26 वाला अटेम्प्ट नहीं किया है, ठीक है, चॉइस रहता है आपको। Yes, any questions? बस पेपर सुंदर रखोगे, बहुत अच्छा रखोगे पेपर, बहुत गंदा लिखते हो, कुछ भी लिखते हो, कहीं भी लिखते हो, नंबरिंग ठीक नहीं रहती है, क्वेश्चन पेपर की नंबरिंग भी ठीक नहीं रहती है, हमको ढूंढना पड़ता है क्या नंबर लिखा हुआ है आपने, पढ़ना आए उस तरह से तो लिखोगे ना,
इतने गंदे पेपर्स मत दिया करो, इतने कैजुअल एटीट्यूड मत रखा करो, बिल्कुल नहीं रखोगे इतना कैजुअल एटीट्यूड। टाइम में कंप्लीट करना है, ये देख के शुरुआत से ही शुरू करोगे। कोई डाउट नहीं है किसी को? किसी को कोई डाउट नहीं है? नहीं है? चलो देन, बाकी तो इजी पेपर था, कुछ भी आउट ऑफ द वर्ल्ड नहीं था, इजी पेपर था। मिल गए मार्क्स? कितने हाईएस्ट हैं? जितने लोग प्रेजेंट है उसमें से कितने हाईएस्ट है? 31। नॉट गॉट यू। ठीक है ठीक है, कल तक मिल जाएंगे। अच्छा ठीक है ठीक है ठीक है। अब फिर से 4:30 बजे ज्वाइन करो, जिनको ज्वाइन करना है जेई के लिए। 31 चाहिए था किसको? इट्स नॉट देयर टुडे, ओके गुड फॉर मी, आई वॉज प्रिपेयरिंग फॉर द 4:30 क्लास। I didn't know that. Okay. I didn't know it was not there. I thought it was there. ठीक है, पेपर सॉल्व करते बैठो, बहुत इंपॉर्टेंट है अच्छे मार्क्स मिलना। 12th में बार बार मैं बता चुकी हूँ, अच्छे मार्क्स मिलना बाद के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। फॉर योर पोस्ट ग्रेजुएशन 12th मार्क्स डू मैटर, तो वो करोगे। ठीक है, चलो देन, बाय, सी यू।